अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से हों। तो जी अभी बिल्कुल सुबह की चाय नहीं बन रही है। आप लोगों को शायद लग रहा होगा कि मैं अपना ब्रेकफास्ट बना रही हूँ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अभी बन रही है रात की चाय क्योंकि मेरे घर में इस टाइम चाय ज़रूर बनती है, तो मैं बना रही हूँ अभी रात की चाय। दिन बहुत ही बिजी गुजरा, बहुत ज़्यादा, इसलिए मैंने दिन को कुछ शूट नहीं किया। मैं आज अपना व्लॉग इस टाइम स्टार्ट कर रही हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये दिखाऊं, मैंने ली हैं स्ट्रॉबेरीज़, और स्ट्रॉबेरीज़ आजकल बहुत ही मज़े की, बहुत ही फ्रेश आई हुई हैं। तो ये मैं लेकर आई हूँ और मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। उसके साथ मैं लेकर आई हूँ केले। केले लेकर आई हूँ, ये मेरे हस्बैंड को बहुत अच्छे लगते हैं। और उसके साथ मैंने लिए हैं अमरूद। अमरूद भी मेरे हस्बैंड को काफ़ी अच्छे लगते हैं, तो इसलिए ये मैं मोस्टली उनके लिए लेती हूँ। मैं भी खाती हूँ, मुझे भी अच्छे लगते हैं, लेकिन वो ज़्यादा शौक़ से खाते हैं। और ऑरेंजेस लिए हैं। ऑरेंजेस के भी कुछ दिन हैं जो बहुत ही अच्छे आ रहे हैं। उसके बाद फिर थोड़ा सा सीज़न जो है वो चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा, तो फिर इस तरह से टेस्ट नहीं आता। तो अभी बहुत मज़े के हैं, तो सोचा कि एंजॉय कर लूँ। और इसमें है आलू और प्याज जो कि मैंने लिए हैं। ये है धनिया, और इसका मैं इंशाल्लाह ताला आप लोगों को तरीका बताऊंगी मैं किस तरह से स्टोर करती हूँ। काफ़ी ज़्यादा मेरे पास मैसेजेस और कमेंट्स आते हैं, तो आज इंशाल्लाह मैं ये भी बताऊंगी। इस व्लॉग में नहीं, तो नेक्स्ट में बता दूंगी आप लोगों को। और मोस्ट एक्सपेंसिव और मोस्ट सबसे कीमती जो हैं वो हैं जी ये टमाटर, जो कि बहुत ही नायाब हो चुके हैं आजकल और बहुत ही महंगे हो चुके हैं। तो ये लिए हैं टमाटर। और उसके साथ मैंने अदरक ली है, क्योंकि अदरक लेकर आई थी, पता नहीं कहीं गुम गई थी, तो आज फिर लेकर आई हूँ। और मैंने ली है भिंडी। भिंडी बहुत ज़्यादा मार्केट में आई हुई है, क्योंकि थोड़ी सी धूप निकली है, तो वेदर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। और भिंडी मेरे हस्बैंड की मोस्ट फेवरेट है। मैं खा लेती हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड की बहुत मोस्ट फेवरेट है, तो मैं उनके लिए लाई हूँ। और बाकी वेजिटेबल्स मैं ज़्यादा इसलिए नहीं लाई कि एक दो मेरी फ्रिज में पड़ी हैं, और मेथी और पालक वो सब मेरे फ्रीज़र में फ्रीज़ की हुई हैं, तो इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं ली। तो मैं इंशाल्लाह ताला जो है बस इस वीक में यही चीज़ें बनाऊंगी। तो मैं यही सोच के चलती हूँ कि जो चीज़ मैंने बनानी है मैंने सिर्फ वही लेनी है वीकली, अदरवाइज़ फिर फ्रेश नहीं रहती। और ये जी मेरा डिस्पेंसर, ये बिल्कुल ठीक ठाक हम आए थे, लेकर आए थे, लेकिन जैसे ही हमने यहाँ पर लगाया तो अब इस पर हम बॉटल लगाते हैं तो ये लीक होना स्टार्ट हो जाता है। तो अभी इसको हमने ठीक कराना है, लेकिन अभी फ़िलहाल मैंने इसको बंद किया हुआ है। तो देखें, थोड़ा हस्बैंड को टाइम मिलेगा तो इंशाल्लाह कराएंगे इसको ठीक। और वाटर बॉटल मैं अपनी और हस्बैंड की रख देती हूँ। मैंने आपसे काफ़ी बार ये चीज़ शेयर की है कि मेरे हस्बैंड ऑलमोस्ट सारी रात जागते हैं। ये नहीं होता कि इतना सारा पानी पी के और हम सो जाते हैं, और मैं भी बैठी ही होती हूँ या फिर अपना कोई यूट्यूब का काम कर रही होती हूँ, तो वो जाग ही रही होती हूँ। तो अभी सैटरडे मॉर्निंग है और हम कर रहे हैं अभी नाश्ता। तो नाश्ते में जब वीकेंड होता है तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, मैं फ्राइड आलू जो है वो ज़रूर बनाती हूँ। बहुत ही मज़े के बनते हैं, और मैं काफ़ी बार आपसे शेयर कर चुकी हूँ। और एग्स तो हम दोनों बहुत शौक़ से खाते हैं और ज़रूरी बनाते हैं। बॉयल्ड एग हो या ऑमलेट हो, मिक्स हो, कुछ भी हो, हम बनाते हैं, फ्राई हो। तो इसलिए अभी हम लोग वीकेंड वाला नाश्ता कर रहे हैं। और बस नाश्ता करके, आज पता है कि आज इतनी मज़े की धूप निकली हुई है, तो मैं तो सोच रही हूँ कि मैं सबसे पहले कपड़े धोना स्टार्ट कर दूँ और घर की सफाइयाँ स्टार्ट कर दूँ, उसके बाद फिर कोई और काम करूँगी मैं।
और यहाँ पे मेरी दोनों मशीन्स लग चुकी हैं। बारिशें इतनी, आप यकीन करें कि पीछे तो मतलब कितने दिन हो गए हैं मैंने वॉश ही नहीं किया, और इतनी ज़्यादा मिट्टी और डस्ट आ रही थी और बारिश के साथ जो आती है, तो मैंने अब यही सोचा कि मैं सबसे पहले तो अपने कपड़े वॉश कर लूँ, इसलिए मैंने दोनों मशीनें लगा ली हैं। और जब ये वॉश हो जाएंगे फिर मैं सारी जो है क्लीनिंग यहाँ से करूँगी, तब तक मैं अंदर की क्लीनिंग स्टार्ट करती हूँ। और ये मैंने लगाए हैं जी पर्दे, कर्टन्स लगाए हैं मैंने नए। अभी ये मैंने हटाए हुए हैं धूप की वजह से, ये मैं बाद में आपको डिटेल में दिखाऊंगी। बहुत ही प्यारा रेड कलर है और इसके पीछे जो है वो वाइट लाइनिंग है। लेकिन यह है कि अभी मुझे विंडो के ऊपर एक और चादर लगानी पड़ेगी, क्योंकि अभी भी धूप थोड़ी सी या रोशनी आती है तो मुझे लगानी पड़ेगी। और बस सबसे पहले मैं अपना बेड सही कर लूँगी, उसके बाद फिर मैं अपनी क्लीनिंग स्टार्ट करती हूँ। और वैसे तो मेरा कोई ऐसा वो नहीं है, क्योंकि मेरी छुट्टियां ही चल रही हैं, मेरी जॉब ख़त्म हो गई है, तो मैं फ़िलहाल तो जॉब नहीं कर रही हूँ। लेकिन यह है कि फिर भी आज तो मैंने सोचा कि आज जितना हो सकता है काम कर लूँ। फिर यह है कि आज वीकेंड भी है, शाम को कहीं जाना भी पड़ जाएगा, तो उससे पहले ना मैं सारी क्लीनिंग वगैरह थोड़ी बहुत जितनी है वो कर लूँ। और चीज़ें अभी भी बिखरी हुई हैं, छोटी मोटी जो हैं वो साइड्स पे इधर उधर बिखरी हुई हैं। टाइम लगेगा लेकिन इंशाल्लाह हो जाएगा वो भी। और मोप लगाने के बाद मैं हमेशा फ़ैन ऑन कर देती हूँ, चाहे सर्दियाँ हो गर्मियाँ हो, जहाँ की भी सफाई हो रही हो, जिस एरिया की भी, मैं फ़ैन ज़रूर ही ऑन करती हूँ। इस तरह से फ़ौरन ही ड्राई हो जाता है और कोई प्रॉब्लम ही नहीं हुई है। तो कपड़े माशाल्लाह से सारे मैंने वॉश कर लिए हैं, जितने आ सकते थे इधर तारों पे मैंने सारे डाल दिए हैं। और ये तकरीबन 4 तारें मैंने यहाँ पे लगाई हुई हैं और चारों फुल जो है ना मैंने भर दी हैं। और अब तकरीबन बस अब धूप चली गई है, तो मैंने सोचा कि अब स्टॉप कर दूं, आज के लिए इतना काफ़ी है। तो बस अभी ये मेरा आज का टास्क पूरा हो गया। बाहर मैंने जो छोटा सा मेरा सहन है उसको भी मैंने वॉश कर लिया, गैलरी जो है, तो अभी मैंने वॉश करके, और बस अब मैं इसको बंद कर रही हूँ डोर्स सारे, क्योंकि अब ठंड आ रही है, ठंडी हवा चलना स्टार्ट हो गई है। और शाम के बाद हम लोग आए हैं तहज़ीब पर। तो तहज़ीब का तो आप लोगों को बहुत अच्छी तरह आइडिया होगा, और ये यहाँ पे वेलकम कुकीज़ या कुछ भी केक्स वगैरह सर्व करते हैं। तो मैं तो जब भी आऊँ मैं तो ज़रूर टेस्ट करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। डिफरेंट डिफरेंट हर वक्त नई नई चीज़ें रखते हैं। तो हम लोगों ने सबसे पहले तो यहाँ आकर ऑर्डर दिया पिज़्ज़ा का। पिज़्ज़ा यहाँ का बहुत ही फेमस है और अच्छा भी होता है। लेकिन कल इतना ज़्यादा रश था कि बहुत ही रश था, बुरा हाल हुआ हुआ था, वीकेंड था इस वजह से। लेकिन यह है कि हमने सबसे पहले पिज़्ज़ा का ऑर्डर दिया,
ताकि जब तक हम बाकी चीज़ें लेते हैं तो इतने तक हमारा नंबर आ जाएगा। और ये हमने यहाँ पे रिसीव कर लिया। मैंने दिया था लार्ज, दिया था बारबेक्यू पिज़्ज़ा, बारबेक्यू मैंने ऑर्डर किया था। और उसके बाद अब मैं आई हूँ अपनी चीज़ें लेने के लिए। पूरे के पूरे डोनट्स जो थे वो ख़त्म हो चुके थे। ये एक पड़े थे, ये दो पड़े थे, एक ये वाले और एक वो जो राइट हैंड पे पड़े हैं। तो बस एक मैंने ये लिया, क्योंकि मुझे वैसे चॉकलेट वाले अच्छे लगते हैं, लेकिन वो नहीं थे तो क्या किया जा सकता था। अब आई थी तो लेना तो था, और बहुत दिनों के बाद में आई थी तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो मैं ले लूँ। घर में चाय के साथ फिर अच्छी लगती हैं चीज़ें। एक दिन में तो नहीं बैठ के खाता इंसान, लेकिन अच्छी लगती हैं। और उसके साथ हमने दो पेस्ट्रीज़ भी पैक कराई। एक ये कैरेमल क्रंच की थी, और एक ब्राउनी जो चॉकलेट वाली होती है। ये हमने एक एक ली। हमने सोचा कि चलो घर जाके चाय के साथ इंजॉय करेंगे, तो ये भी मैंने पैक कराई। और ये जो कैरेमल क्रंच वाली है, ये मैंने कभी इनकी ट्राई नहीं की, ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ली है, तो देखें ट्राई करूँगी इंशाल्लाह। और उसके बाद जब भी मैं आऊँ ना, कुकीज़ तो मैं लाज़मी लेती हूँ। इनके बिस्किट्स बहुत अच्छे होते हैं, बहुत ज़्यादा। और एलमंड्स के तो मेरे फेवरेट हैं, मेरे हस्बैंड के भी फेवरेट हैं। एलमंड्स बिस्किट्स जो हैं वो तो हम लेते हैं। तो अभी बस 2-3 टाइप्स के मैंने आज लिए हैं। और आज एक नए आए हुए थे एलमंड्स बेरी के, वो भी मैंने लिए हैं, बहुत मज़े के थे वो भी। वो मैंने 2-4 डलवाए, ज़्यादा नहीं डलवाए। वैसे ये जो एलमंड्स के हैं ना, वो मुझे अच्छे लगते हैं, तो ये लिए हम लोगों ने। और इनकी निमकोस मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, यकीन करें। आज तो मेरा दिल चाह रहा था, इतने दिनों बाद आई थी, तो आज तो मेरा दिल चाह रहा था कि मैं 3-4 ही इकट्ठी उठा लूँ, लेकिन फिर मैंने कहा नहीं, कंट्रोल जितनी लूँगी उतनी खाऊँगी भी सही, तो इसलिए थोड़ा मैंने कंट्रोल कर लिया। और बहुत अच्छी पापड़ी और इस तरह की चीज़ें पड़ी थी। मेरे हस्बैंड मुझे कह रहे थे नमक पारे या शक्कर पारे पारे भी उठा लो, लेकिन मुझे बस यही टेंशन लग गई कि अगर मैं लूँगी तो फिर मैं खाऊँगी भी ज़्यादा, तो इस वजह से मैंने थोड़ा सा हाथ जो है वो कंट्रोल में रखा। और नेम्स पढ़ के ही ना इंसान कंफ्यूज हो जाता है, बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ है। और दही फुल्की मुझे इनकी काफ़ी अच्छी लग रही थी, लेकिन मैंने कभी ट्राई नहीं की, तो मैंने सोचा चलो नेक्स्ट टाइम ले लूँगी। एग्स मैंने लिए, एग्स ख़त्म हो रहे थे, एक दो ही पड़े थे, मैंने सोचा ले लूँ मैं। और उसके साथ ये मेरे हस्बैंड ने लिया, पता नहीं इसको क्या कहते हैं, ये मेरे हस्बैंड ने भी लिया। और यहाँ पर मैं देख रही हूँ केक्स। केक्स क्यों देख रही हूँ? क्योंकि मेरे हस्बैंड का बर्थडे आ रहा है, और इसलिए मैं देख रही थी, प्राइजेस पता कर रही थी, तो थोड़ा आइडिया ले रही थी, क्योंकि मेरा दिल चाह रहा है कुछ इस तरह करने का। वैसे तो लेती हूँ, हर साल ही होता है इस तरह, लेकिन ये है कि अब उनकी जॉब की टाइमिंग्स इतनी कोई डिस्टर्ब है, वही देख रही थी और सोच रही थी कि किस तरह से करूँ। तो चले इंशाल्लाह ताला देखते हैं। और हमारा पिज़्ज़ा आ गया आखिरकार, इतने इंतज़ार के बाद अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे थे हम लोग, अपने नंबर आने का। और अब हमारा पिज़्ज़ा आ गया है। और आजकल इन्होंने ना बाहर सिटिंग बिल्कुल ख़त्म कर दी है। तो पहले हमने सोचा कि हम घर जाकर खाते हैं, लेकिन यह है कि फिर हमने सोचा ठंडा हो जाएगा, मज़ा ही पिज़्ज़ा का तब आता है जब आप गरम गरम खाओ। तो फिर सोचा चलो गाड़ी में बैठ के खा लेते हैं। तो बस अभी हम जा रहे हैं और इसको गाड़ी में ही बैठ कर अब खाएंगे।
तो ये है जी इनका बारबेक्यू पिज़्ज़ा, और बहुत ही मज़े का होता है। और आज तो मेरा बहुत ज़्यादा दिल था, मेरी फरमाइश पे यहाँ पे आए पिज़्ज़ा खाने के लिए। और मतलब मेरे से तो ना ये एक स्लाइस भी मुश्किल से खाया जाता है, मैं एक ही खा के फुल हो जाती हूँ। आधे से ज़्यादा तो बल्कि हाफ़ तो बच ही गया था, जो कि फिर मैं घर ले गई थी। लेकिन यह है कि बहुत मज़े का होता है। और आज हम दोनों का इतना दिल चाह रहा था आइसक्रीम खाने को। हालांकि मेरे हस्बैंड कभी शौक़ से नहीं खाते हैं आइसक्रीम, आज उनका भी दिल चाह रहा था कि आइसक्रीम खाते हैं। तो हम लोगों ने एक ही कप लिया है कि हम लोग शेयर करेंगे। और हम लोगों ने फ्लेवर लिया है मैंगो और उसके साथ कुल्फ़ा, और इनकी आइसक्रीम बहुत मज़े की होती है सीरियसली। उसके बाद मैंने भाई को कहा कि भाई भी साथ था आज हमारे, तो मैंने भाई को कहा कि चलते हैं $1 पे डॉलर शॉप पे कुछ देख लेते हैं। तो मैं फिर वहाँ गई, मैंने तो कुछ ऐसा ख़ास लिया नहीं क्योंकि वही चीज़ें थी जो मैं काफ़ी बार लेकर। तो मेरे हस्बैंड ने और भाई ने अपनी कुछ चीज़ें ले ली थी यहाँ से, बट मैंने आज कुछ भी नहीं लिया, उन दोनों ने ही लिया। तो बस ये है कि थोड़ी सी आउटिंग हो गई, और जब आप थोड़ा सा ही बाहर निकल जाओ ना, कुछ खा लो, कुछ घूम लो, तो वैसे ही इंसान का दिल खुश हो जाता है, इंसान का मूड फ्रेश हो जाता है। क्योंकि वैसे तो हम लोग डेली नहीं जाते बाहर या घूमते नहीं हैं, हमारी रूटीन ऐसी नहीं होती है। जो भी मेरी तरह घर में रहते हैं तो घर के काम ही लगे रहते हैं, लेकिन थोड़ी सी आउटिंग हो जाती है ना, छोटी सी, तो भी हम लोग खुश हो जाते हैं सीरियसली। तो यहीं तक था मेरा आज का व्लॉग। और अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। और अगर आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इंशाल्लाह ताला आपसे जल्दी मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।